देखिए, जब एसी यानी एयर कंडीशनर चलती है तो उसके कंप्रेसर यूनिट और कूलिंग यूनिट से बाल्टी भर भर के पानी निकलती है। तो अब सवाल उठता है कि हमें इस पानी का करना क्या चाहिए। क्या ये पानी इम्प्योर यानी अशुद्ध होता है, इसे फेंक देना चाहिए या फिर इसका कोई यूज भी है? चलिए जानते हैं। उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दरअसल एयर कंडीशनर से निकलने वाला पानी डिस्टिल्ड वाटर के जैसा ही होता है, क्योंकि ये आसपास के एनवायरनमेंट के हवा में मौजूद मॉइस्चर या वाटर वेपर के कंडेंस्ड होने से जनरेट होता है। इसीलिए इस पानी की क्वालिटी डिस्टिल्ड वाटर के जैसा ही होता है। इसीलिए आप इस पानी का यूज अपने घर के पेड़ पौधों में डालने के लिए और भी कई तरह के कामों के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन आप इस पानी का यूज पीने के लिए नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये पीने लायक शुद्ध नहीं होता है।